बेटी क्यों रो रही है? मेरा पिंक कलर का इयररिंग खो गया है। कितना अच्छा था, बहुत अच्छा था। और ले आ देंगे पिंक कलर का रिंग। नहीं, सेम ऐसा थोड़ी मिलता है, आपको पता भी है कुछ। ये क्या बना दिया है? पिंक कलर की टोपी है। ये पिंक थोड़ी है, मुझे पूरी पिंक अच्छी लगती है। बेटी चुप हो जा, तेरे लिए मैगी बना के लाता हूँ। कौन से कलर की? पिंक कलर की मैगी बना के लाता हूँ। पिंक कलर की मैगी? ओके ठीक है, जल्दी से बना लो फिर। मेरे प्यारे बच्चों, अब मैं आपको मैगी बनाने का तरीका बता रहा हूँ। एक कटी हुई मिर्च, एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर पीस और कुछ गाजर के कटे हुए पीस, चाट मसाला, नींबू, मैगी मसाला और मैगी और 3 कप पानी। सबसे पहले हम माइक्रोवेव का बर्तन लेंगे, उसके अंदर हम मैगी डालेंगे, फिर उसमें 3 कप पानी मिलाएंगे। अब ढक्कन लगा देंगे, ढक्कन बंद कर दिया है। अब इसको माइक्रोवेव में रख देंगे। इससे पहले हम बर्तन को माइक्रोवेव के अंदर रखेंगे। तो अब हम माइक्रोवेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम 8 मिनट के लिए टाइम सेट करेंगे। अब हम बच्चों स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। बच्चों 8 मिनट पूरे हो गए हैं। अब हम बर्तन को बाहर निकालेंगे। अरे बच्चों, हमारी मैगी उबल गई है। अब हम इसके अंदर मैगी मसाला डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। बच्चों हम अब इसमें टमाटर डाल रहे हैं, हरी मिर्च डाल रहे हैं, प्याज डाल रहे हैं और इसको अब हम हिला के मिक्स कर रहे हैं। इसमें चाट मसाला डालेंगे और नींबू निचोड़ेंगे। अब हिला के मिक्स कर रहे हैं। हमने मैगी को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसको गाजर से सजा रहे हैं। अब थोड़ा सा नींबू निचोड़ रहे हैं, थोड़ा चाट मसाला मिक्स कर रहे हैं। ये तो वही है जिसके लिए आरू रो रही थी। मैगी के साथ इसे भी आरू को दे के आ रहा हूँ, आरू खुश हो जाएगी। मेरा इयररिंग मिला ही नहीं। कितना ढूंढा मैंने। मिल गया रिंग, मिल गया रिंग, आपका रिंग मिल गया।
वाओ डैड, यू आर ग्रेट। अब ये मैगी खाओ। वाओ मैगी, ओह माय गॉड, मेरा इयररिंग मिल गया। हाँ। आई एम वेरी हैप्पी।